अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। तो आज माशाल्लाह बादल छाए हुए हैं सुबह से। बादलों की सूरज के साथ आँख मिचौली जारी है और उम्मीद है कि बारिश होगी। ओमान में दूसरी जगहों पे तो काफ़ी बारिश हो रही है, कई जगहों में वादियाँ भी आई हुई हैं, लेकिन मस्कत में अभी नहीं। मस्कत में इस साल के शुरू में, लास्ट ईयर 2019 के एंड पे और ये 2020 के शुरू में बहुत बारिशें हुई थी। और आपको याद होगा जब हिज मैजेस्टी लेट सुल्तान कबूस बिन सईद उनकी वफ़ात हुई थी, उन दिनों भी बहुत ज़्यादा बारिशें हो रही थी। उससे पहले भी होती रही बारिशें और बाद में बहुत बारिशें हुई जनवरी 2020 में। उसके बाद बारिश नहीं हुई, हल्की फुल्की एक दो दफ़ा हुई, लेकिन बहुत ज़्यादा बारिश नहीं हुई। उस वक्त तो बहुत बारिश हुई थी। अभी नवंबर का महीना चल रहा है तो बादल काफ़ी हैं ओमान में, कई जगह पे बारिश हो रही है, लेकिन मस्कत माशा और माशाल्लाह क्या बोलते हैं, नेशनल डे की भी तैयारियां जारी हैं। इंशाल्लाह खैर, बस दुआ करें जल्द ये कोरोना की वबा ख़त्म हो, हालात ठीक हों। बहुत सारे दोस्त अहबाब बहुत मुश्किल वक्त गुजार रहे हैं। आई हैव स्पेंड ऑल्सो, जब मुझे पुरानी एक कंपनी थी, नाम बहुत इंटरेस्टिंग है उनका, उन्होंने NOC नहीं दिया हमें। खैर अल्लाह ताला ने सबब पैदा करना था, हमारी शादी हो गई और फिर साढ़े भाग खुल गए, तो बचे हुए अल्लाह ताला ने और तरक्की दी। इंशाल्लाह अब ख्वाहिश है कि अल्लाह ताला हमें बेटी अता करे और ज़िंदगी जो है फिर वो कंप्लीट ही हो जाएगी। तो बस दुआ करें अल्लाह ताला सबकी खैर फरमाए। ये बिल्डिंग की मैंने कोई 7 महीने पहले वीडियो बनाना शुरू की है। डेली बेस पे एक क्लिप बनाता हूँ और जब ये कंप्लीट हो जाएगी फिर वो वीडियो शेयर करेंगे आपके साथ, स्टेजेस कैसे कैसे ये बिल्डिंग कंप्लीट हुई। दैट विल बी ऑसम। यानी टाइम लैप्स होगी, आज इतना कल थोड़ा बढ़ गया, ये तब्दीली के लिए। इंशाल्लाह खैर, वैसे हाँ 5:30 पे वैसे तो हल्का सूरज रहता है, लेकिन आज सूरज मगरब की तरफ फुल्ली बादल छाए हुए, गहरे बादल। सही है भाई, तुसी आ जाओ पोर्श लैके, पोर्शे। एक दिन लास्ट वीकेंड पे, नॉट वीकेंड, वेडनेसडे, बुध के दिन जो है ना, अक्टूबर के महीने में, एक बेंटले वाला जा रहा था, उसकी आ गई टैक्सी। लो जी, अलखोद बुर्ज साहबा जो है ना, वहाँ से स्टार्ट हुए वो फॉलो करना। उस बंदे ने आगे जाके महल आते हैं ना, अलखोद क्रॉस करके लुलू से आगे सीप जो बड़ा एक राउंड बाउट है, वहाँ तक उस बंदे ने, टैक्सी वाले ने, बेंटले वाले को साइड नहीं दी। वो फास्ट लेन में जा रहे थे, उन्हीं के पीछे फिर हम भी लग गए। तो मैं हंस रहा था कि देख लें, टैक्सी वाला कह रहा है कि तू बेंटली भी है, जो मर्ज़ी ले आ, हमने तो इसी तरह जाना है। लेकिन बेंटले वाले की मुझे बात अच्छी लगी कि उसने कोशिश नहीं की कि वो लेन चेंज करके फिर उसके आगे आ जाए। नहीं, ही वॉज़ वेरी स्मार्ट टू, यानी वो भी
स्मार्ट था, उसने वो शो ऑफ हो जाता ना अगर वो लेन चेंज करके आगे जाता। तो ही वाज स्मार्ट एंड ही प्ले वेरी वेरी गुड। तो इंशाल्लाह खैर, ख्याल रखें अपना, दुआओं में याद रखें। मिलते हैं फिर इंशाल्लाह अगली वीडियो में मज़ीद ख़बरों के साथ, मज़ीद इंफॉर्मेशन के साथ। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज़।